बेसिकली मुझे जो प्रॉब्लम होती है, फर्स्ट टाइम मैं जिम जाता हूँ पहले तो, और जिम में जैसे कोई भी वर्कआउट करता हूँ तो मेरे बैक में बाइक राइडिंग कर रहा हूँ या फिर खड़ा हूँ काफ़ी देर तक तो फिर बैक में पेन होता है, वो समझ में आता है। और दूसरी चीज़ मेरे ये जो कार्फ है, ये रात में ये काफ़ी ज़्यादा झनझनाता है। छोड़ो बाहर। कैसा लग रहा है अभी? काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहा हूँ, और अभी तो ऐसा लग रहा है सर रियली कि बैक में कुछ पेन नहीं है मेरे, और काफ़ी अच्छा लगा। और जैसे लगता है वीडियो में कि काफ़ी पेन होगा, पेनफुल है, दुखेगा, ब्ला ब्ला, तो ऐसा कुछ हाईली रिकमेंडेड है। जिसको ये प्रॉब्लम है प्लीज़ आओ और वेट करो।